मामा मामा, बाबू को किडनैप ने पकड़ लिया। क्या? कहाँ पे? ओ देखो वहाँ पे। अच्छा, मेरा बाबू को पकड़ेगा? अभी 100 नंबर में कॉल करता हूँ। हेलो पुलिस। हेलो पुलिस। चलो हम लोग भी पीछे पीछे चलते हैं। मामा पुलिस तो आ जाएगी टाइम पे। हाँ। अबे भाई पुलिस भाग। बाबू अगर आज मिल जाए ना तो फकीर को मैं 1 लाख रुपया दूंगा। ओ देखो मामा बाबू। अरे बाबू मिल गया, ऊपर वाले का लाख लाख शुक्रिया। अरे मामा 1 लाख रुपए तो फकीर को देना पड़ेगा। वाओ यम्मी। अरे ये जेम्स कहाँ से आ रहे हैं? अरे वाह, इतने सारे जेम्स, ये तो मैं भी खाऊंगी। अरे ये तो इस फौजी को मार डालेगा। फौजी अपने आप को बचाओ। आतंकवादी। तेरी नदियों में बह जावा, तेरे खेतों में लहरावा, इतनी है दिल की आरज़ू। जय भारत माता। मम्मा देखो मैं आ गई। जवान आतंकवादियों ने बॉर्डर पे हमला कर दिया और हमारे सैनिकों को बंदी बना लिया। आपको अभी वापस आना होगा। ठीक है, मैं अभी आती हूँ। मानसी, फोन किसका था? बॉर्डर पे आतंकवादी घुस गए, मुझे अभी वापस जाना होगा। जाओ, एक भी आतंकवादी को जिंदा मत छोड़ना। ठीक है मम्मा। लगता है पाकिस्तान की चाल है। मैं सभी आतंकवादियों को मार डालूंगी। मम्मा मैं नारियल पानी पीऊंगा। ये लो रुदर, नारियल पानी पी लो। मम्मा मैं भुट्टा खाऊंगा। ये लो भुट्टा। मम्मा मैं आइसक्रीम खाऊंगा। ये लो आइसक्रीम खा लो। मम्मा मैं आम खाऊंगा। ये लो रुदर, आम खा लो। मम्मा मैं फ्रूटी भी पीऊंगा। ये लो फ्रूटी पी लो। मम्मा मैं बहुत सारी चीज खाऊंगा। सारी चीज तो दीदी, अब और क्या खाएगा? दीदी मैं भी पानी पूरी खाऊंगा। रुदर आप मम्मा के पास जाओ, वो आपको पानी पूरी खिलाएगी। मम्मा मैं भी पानी पूरी खाऊंगा। रुदर तुम छोटे हो, तुम्हारा मुंह जल जाएगा, तुम जाओ यहाँ से। आज किसी ने भी मुझे पानी पूरी नहीं खाने दी, मैं किसी से भी बात नहीं करूंगा। अरे रुदर को तो कोई भी पानी पूरी नहीं खाने दे रहा। मैं रुदर के लिए पानी पूरी लेके आती हूँ। वो आ रही पानी पूरी। ये ला रुदर, पानी पूरी खा लो। वाव! क्या फ्रेंड्स, आपको भी पानी पूरी पसंद है? वीडियो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें, कमेंट में पानी पूरी लिखें। ये लो मम्मा, भुट्टा खा लो। अरे ये तो एप्पल है, कोई बात नहीं, मैं तो एप्पल ही खा लूंगी। ये लो दीदी, भुट्टा खा लो। अरे ये तो एप्पल है, मुझे तो एप्पल पसंद है, मैं तो एप्पल खाऊंगी। ये लो रुदर, भुट्टा खा लो। वाव सेब, मैं तो सेब खाऊंगा। ये सारे भुट्टे मैं खा जाती हूँ। अरे मानसी तो सो रही है, मैं इसकी आइसक्रीम खा जाती हूँ। जाओ यहाँ से। ये ऐसे नहीं मानेगा। मानसी तुम घर कब आओगी? मम्मा आज मैं घर आ जाऊंगी।
संदेशे आते हैं हमें तड़पाते हैं, जो चिट्ठी आती है पूछे जाती है कि घर कब आओगे, कि घर कब आओगे। मम्मा देखो मैं आ गई। मानसी आ गई। मानसी अब तो आप हमारे साथ ही रहोगी ना? हाँ मम्मा अब मैं घर पे ही रहूंगी। अरे मानसी कहाँ चली गई? ओए छोड़ दो मेरी मम्मा को। बचाओ बचाओ बचाओ। मम्मा दीदी आज रक्षाबंधन है, मेरे हाथ पे राखी बांध दो ना। ठीक है रुद्र मैं राखी लेके आती हूँ। हमारे पास बहुत सुंदर राखियां हैं। मुझे मेरे भाई के लिए राखी दे दो। ये राखी बहुत अच्छी लगेगी। ये लो। वाओ ये राखी कितनी सुंदर है। अब तो मैं मेरे भाई के बांधूंगी। ये ले रुद्र राखी। लव यू दीदी। लव यू रुद्र। मेरा पेट तो खाली है, कोई मुझे भुट्टा खिला दो। ये दोनों रुद्र को हंस क्यों रही है? रुद्र क्या हुआ? मम्मा देखो मेरा पेट खाली है, मैं भुट्टा खाऊंगा, मुझे भुट्टा खिला दो। ठीक है मैं लेके आती हूँ। ये लो रुद्र भुट्टा खा लो। ये लो मानसी चिप्स खा लो। अरे ये तो बॉल है, मैं इसे कैसे खाऊं? कोई बात नहीं मैं इससे खेल लेती हूँ। ये लो रुद्र चिप्स खा लो। ये तो पतंग है, कोई बात नहीं, मैं तो पतंग ही उड़ालूंगा। ये लो मम्मा चिप्स खा लो। अरे ये तो बैट और बॉल है, कोई बात नहीं मैं तो क्रिकेट ही खेल लूंगी। अरे ये आवाज कहाँ से आ रही है? लगता है मेरी चप्पल से आ रही है। अरे आवाज तो अभी भी आ रही है। लगता है दीदी आपकी चप्पल से आ रही है। अरे ये आवाज तो अभी भी आ रही है। रुद्र तुम नहाते नहीं हो ना? आज मैं तुम्हें इस पानी में डाल दूंगी। नहीं पापा, मैं डालूंगा। ठीक है रुद्र। रुद्र तुम यहीं खड़े रहो। मानसी नहीं। मानसी नहीं। नहीं ठीक है। अब तो ठीक है ना? यस।